الحمد لله علي الذات عظيم صفات سميع سمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الأمر جلي البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيع الهلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب الدعاء يميم الإحسان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثال له ولا نظير له ولا ند له ولا ضد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وسندنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله خالق المولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام بزرگو عزیز بھائیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلطان الانبیاء خاتم النبیین رحمت للعالمین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی حیات طیبہ دا مدینہ منورہ دے اندر تیسرا سال شروع ہویا یعنی ہجرت دا تیسرا سال سی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نو بڑے بڑے پینتھریاں دے نال اور بڑیاں بڑیاں عقلاں استعمال کر کے حضور نو اور مسلماناں نو مشرقین مکہ نے تنگ کرن دی ہر ممکن کوشش کیتی لیکن جدے نال میرا سچا اللہ ہوے دنیا دار او دا کدے بھی نقصان نہیں کر سکتے
ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਦੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖੀ ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਵੇਂ ਨੇਕੋਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ ਉਹਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਚਾਹੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ਾਤ ਹੋਵੇ ਕਾਲੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀ, ਜੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ਾਤ ਹੋਵੇ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਦੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ, ਜੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ਾਤ ਹੋਵੇ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਲਾਡਲੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੀ, ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਇਨਾਮ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਆਪਣੇ ਮਹਿਬੂਬ ਦੇ ਉੱਠਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਖਾਲੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਮੋੜਦਾ, ਬਲਕਿ ਜਿਹੜੀ ਦੁਆ ਜਿਸ ਵਕਤ ਜਿਸ ਘੜੀ ਜਿਸ ਸਾਲ ਜਿਸ ਮਹੀਨੇ ਦਿਨ ਅੰਦਰ ਸਰਕਾਰ ਮੰਗਣ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਸ ਦੁਆ ਨੂੰ ਫੌਰਨ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਲੈਂਦਾ। ਅੱਜ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ਼ਕੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਔਰ ਮੁਹੱਬਤ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਔਰ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁਮ ਅਜਮਾਈਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਵਾਸਤੇ, ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਜਿਹਾਦ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਪਣਾ ਰੁੱਖ ਮੋੜ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਅਰਕਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਰੁਕਣ ਜਿਹਾਦ ਵੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਅਗਾਹੀ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਗਰ ਸਾਡਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਾਫਰਾਂ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਅੱਜ ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਤੇ ਖੁਦਾ ਨਾ ਖਾਸਤਾ ਹਮਲਾ ਕਰ ਦੇਵੇ, ਜਾਂ ਸਾਡਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਪੇੜ ਪੈ ਜਾਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਸਾਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੁਬਾਰਕ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਸਰਕਾਰ ਕੁਆਰੇਪਨ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਨ, ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਖਾਂਦੇ ਕਿਵੇਂ ਸਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਰਹਿਣ ਸਹਿਣ ਕਿਵੇਂ ਸੀ, ਤਾਂ ਭਾਈ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਅੰਦਰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਹੋਣ, ਸਾਡੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਆਲਮਾਂ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਹੋਣ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਸੁਣੀਏ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜੰਗ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਕਾਲੀ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਜੰਗ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀ ਕਾਫਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 50 ਅਜ਼ਮਾਈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੀ, ਔਰ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨੇ ਮਾਲ ਨਹੀਂ ਬਚਾਇਆ, ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨਹੀਂ ਬਚਾਈ, ਆਪਣੀਆਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਨਹੀਂ ਬਚਾਈਆਂ, ਆਪਣੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਚਾਈਆਂ, ਬਲਕਿ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦੀ। ਪਿਛਲੇ ਜੁਮੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸੱਤੂਆਂ ਵਾਲੀ ਜੰਗ ਸੀ, ਅਬੂ ਸੁਫੀਆਨ ਵਾਪਸ ਮੱਕੇ ਟੁਰ ਗਿਆ, 17-18 ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਇਹਨਾਂ ਮੱਕੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਕਬੀਨਾ ਬਿਠਾਈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਈ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਅਸਾਂ ਬਦਰ ਦੇ ਮਰਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਦਾ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲਈਏ। ਐਲਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਪੂਰੇ ਮੱਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿ ਭਾਈ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਅਸੀਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਤਿਆਰ ਹੋਏਗਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਮਦੀਨੇ 'ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰੀਏ। ਸੀਰਤ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿਲਦਾ ਕਿ ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ 3000 ਬੰਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਬੰਦੇ? 3000 ਬੰਦਾ, ਜਵਾਨ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਪੀਣ ਵਾਲੇ, ਕੁਸ਼ਤੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲਵਾਨ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜ਼ੋਰਾਵਰ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਕੱਦਾਵਰ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਜਵਾਨ, ਉਹ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏ 3000, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਉਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਗਮੇ ਸੁਣਾ ਕੇ ਔਰ ਇਸ਼ਤਿਆਲ ਜਜ਼ਬਾਤ ਨੂੰ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੀਬੀਆਂ ਵੀ ਸਨ। ਇਹ 3000 ਦਾ ਲਸ਼ਕਰ
मक्क्यों निकलिया मदीने वाल चला कैसा सरवरे दो आलम हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोलों असा बदला लेना जेड़े साढ़े बदर दी जंग अंदर बंदे मरे ने किसे दा भरा किसे दा पुत्र किसे दा चाचा किसे दा बाप किसे दा फुफड़ किसे दा खालू सारे अपने बदले दी अग नू अखां विच समेटदे होए दिमागां विच खौलदे होए दिलां च क्रोध रखदे होए 3000 लश्कर जदों मक्क्यों निकलन लगा ते मेरे और तुहाडे आका हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चाचा जान हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो आपने हाले कलमा नहीं सी पढ़िया ते आपनू खबर हो गई कि 3000 बंदा चला कमली वाले ते चढ़ाई करन ते आपने एक खत लिखिया ते तेज रफ्तार घोड़ा लिया ओदे उत्ते बंदे नू बिठाया ओदे हाथ खत घल्या ते खत उत्ते लिखिया कमली वालिया मेरियां हमदर्दियां तुहाडे नाल ने मेरा प्यार तुहाडे नाल ले और 3000 बंदा आ रहा है ते मुसलमानां नू कहो कि अल्लाह पाक दी मदद दे नाल इन्हां कोलो फतह हासिल कर सकण। ए ओ मुसलमान सन के कायनात दी आखणे दोबारा इंज दे मुसलमान नहीं वेखे एहो जे मुसलमान दोबारा मावां ने नहीं जम्मे। सरकारे दो आलम कोल जदों सवार पहुंचया उन्हें रुका पेश कीता ते हजूर ने उस रुके नू वेख के सरकार मुस्कुराए। हजूर इसलिए भाई मुस्कुराए सन कि मेरे चाचे ने भावें कलमा नहीं पढ़िया पर मेरे नाल मुहब्बत करदा है मेरे नाल प्यार करदा है ते इंशाअल्लाह करीब मेरा चाचा मेरा कलमा भी पढ़ेगा। ते फिर भाई सरकार दी जुबान चो निकले लफज अल्लाह किंजो हो सकदा सी पूरे ना करदा। सरकारे दो आलम दे चाचा जियां भी हज़रत अब्बास ने भी बाद च कलमा पढ़ लिया तो सरकार ने जदों खत वेख्या जुमेरात दा दिन सी तो सरकारे दो आलम ने सारे सहाबा किराम नू फरमाया कि कल भाई जुमे दा दिन है ते कल जुमा पढ़दे आ सार तुसां सारिआं मेरी मस्जिद दे अंदर इकट्ठिया होना ते नाले तुसा मेरी गुफ्तगू नू सुन के फिर तुसा मैनू राय भी देनी है। सुल्तानुल अंबिया हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा शरीफ पढ़ाया ते हजूर ने फरमाया भाई गल ए वे अल्लाह पाक ने सानू साडे नाल मदद दा मामला कीता और अल्लाह ने सानू फतह दित्ती है बदर दे मैदान अंदर ते अल्लाह पाक दी फतह दे उम्मीदवार हुण भी असी ओ जिहड़ा 3000 बंदा लगा हुंदा दसो मेरे ओ सहाबियो तुसी सारे मुहाजरां नूं भी पुछना अंसारियां नूं भी पुछना दसो जंग दे बारे तुहाडा की ख्याल है। किसे ने नहीं आख्या या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आले थोड़े जे दे दोए ने साडे जख्म ही ताज़ा ने साडे जख्मां विचों खून भी निकलदा पिया या रसूल अल्लाह थोड़े जे दे दोए ने असा मुकाबला कीता या रसूल अल्लाह मेरा कारोबार है या रसूल अल्लाह मेरे फलाना काम है मैं फलानी जगह तजारत जाना बल्कि ना ना। हजूर ने जदों ऐलान फरमाया भाई किड़ा किड़ा तैयार है हर एक सहाबी दे मुँहों भावें कोई बच्चा है भावें कोई जवान है भावें कोई वडेरा है हत्ता के औरतां ने भी अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भावें असां जंग विच जा के नहीं लड़ना पर कमली वाले साडी ड्यूटी ये होवेगी कि जंग ते मुसलमान करदे होणगे साडी ड्यूटी ये वे असीं उहनां नूं पाणी पियावांगियां। ए जज्बा अकीदत मुहब्बत और जिहाद दा जज्बा सरकारे दो आलम ने मुसलमाना विच घुट घुट के इस तरह भरिया होया सी कि सिर्फ बच्चे ही नहीं बुढ़े ही नहीं जवान ही नहीं बल्कि औरतां भी आ के मैदान अंदर खड़ियां हो गई। या रसूल अल्लाह भावें असा तलवारां नहीं चुकनियां भावें नेजे खंजर बाले तीर तरकशां नहीं असा चुकने पर या रसूल अल्लाह असी पानी देंगे इन्हां नूं कि जिहड़े जख्मी होए होण या जिहड़े अंदर लड़दे होण मैदान अंदर या रसूल अल्लाह तुसी हुक्म फरमाओ
तो सरकारे दो आलम ने फरमाया, ठीक है भाई तुसा सारे हां अल्लाह पाक दी तरफों जो पैगाम आया सी ओदे ते भी पूरा उतरे हो, लिहाजा ये 3000 बंदे दा मुकाबला करना ते सारे तैयार हो जाओ। साहबा कर गए ते जाके जिदे जिदे कोल जेड़ियां तलवारां सन लियांदियां असले औजार लियांदे आ गए मस्जिद नबी शरीफ दे अंदर। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुण सहाबा इकराम नूं पुछया कि भाई मदीने दे अंदर रह के लड़ना के या तुसां मदीने ओ बाहर जा के लड़ना। कुछ सहाबा इकराम बोले अर्ज कीता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडा दिल कहिंदा है कि असी सारे ना रल के इत्थे मदीने ही लड़िए, साडे बच्चे साडियां बीबियां छतां ते चढ़ जाणगे, उन्होंने तो वटे मारनगे कंकर मारनगे, चलो बच्चे भी महफूज हो जाणगे और बीबियां भी महफूज हो जाणगियां, असी बाहर मैदान च लड़ा करांगे। सरकारे दो आलम ने फरमाया, ठीक है भाई दूसरा तबका केड़ा है? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे साहबा बोले, कई ऐसे मुहाजर भी सन अंसारी भी सन, उन्हां विचों जिहड़े चोखे जवान सन उन्हें अर्ज किया या रसूल अल्लाह पढ़ लो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साडा दिल करदा है, साडा खून कहिंदा है, साडा जज्बा कहिंदा है, साडा ईमान कहिंदा है कि उन्हां दे गल सुनो कि उन्हां दे पलीत कदम मदीने विच ना लगन, उन्हां दे पलीत कदम मदीने च ना लगन। साडा दिल कहिंदा साडी जान टुर जाए, साडा माल टुर जाए, बच्चे वड्डे जान कुतरे जान, पर उन्हां बेईमाना दा ते सरकार ने फरमाया उह क्यों मदीने विच क्यों ना आउण। अर्ज कीता या रसूल अल्लाह जिथे तुहाडे सोहणे कदम लगदे होण असी गुवारा करने आ उत्थे किसे पलीत दा कदम आवे। आहा सुभान अल्लाह, वेखो साहबा दा ईमान, गवारा नहीं सर करदे कि किसे भैड़े बंदे दा और किसे मुनाफक दा किसे काफर दा कदम मदीने लग जावे और असी मदीना पाक दे नाल अलहम्दुलिल्लाह आज भी मुहब्बत करने आ प्यार भी करने आ। ये जे जज्बा मिलिया ये ईमान मिलिया ते सानू सारिआं नू साहबा ए किराम कोलो मिलिया। सरकार ने ना उन्हां दी वी गल सुनी ते हजूर ने इन्हां दी जदों गल सुनी ते सरकार अंदर चले गए हुजरा शरीफ दे अंदर, ते सरकारे दो आलम ने जिहड़ी जंगी लोहे दी टोपी सी खौद ओह पहनिया, सरकारे दो आलम ने लोहे दा लिबास पहनिया। हुण हजूर बाहर तशरीफ ले आए ते ऐ जिन्ने भी भाई तैयार बैठे ने ना उन्हां दी किन्नी तादाद है काफरां दी? शाबाश 3000। ते ऐ जिहड़ा मेरे नबी पाक दे आशक और दीवाने इन्हां दी सारिआं दी टोटल मिला के ओह भी कि जिहड़े कलमा सही पढ़दे सन ते ओह भी कि जिहड़े ढिड्डों मुनाफक सन उतो उतो कलमा पढ़दे सन, ये सारिआं दी कुल मिला के तादाद सी 1000। ओ सन 3000 ए ने 1000। तो सरकारे दो आलम ने जदों इन्हां सारिआं नूं वेख्या ते हजूर ने फरमाया भाई मेरा मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा दिल करदा है कि मैं उन्हां नूं मदीने ना दाखल होंदिआं असी सारे बाहर जा के मदीने उन्हां नाल मुकाबला करिए। जज़ाकअल्लाह शुक्रिया मेहरबानी। ओ जदों साहबा इकराम ने सुनिया फिर भाई वेखो हजूर दा फैसला सी, ते ए तुहानू पता है कि हजूर दा फैसला किदा फैसला हुंदा है? अल्लाह दा। कोई बंदा ना नहीं कर सकता, जेड़ा ना करेगा वह मुनाफकत दे जुमरे अंदर आउंदा और मुनकरियत दे जुमरे अंदर आउंदा और मुहब्बत दे जुमरे विच नहीं आउंदा। सरकार ए दो आलम ने फरमाया कि भाई असी उन्हां नूं मदीने नहीं आउण देना, जे मेरे जवानां दी ये राय वे मेरी भी यही राय वे कि चलो भाई सारे मदीने बाहर निकलीए। सरकार ए दो आलम ने इन्हां नूं नाल लिया, अल्लाह दी शान सारे सहाबा मगन ने और शेर पढ़ रहे ने सरकार दी शान अंदर,
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जात बबरकात कुर्बान जाइए सरकार दे चेहरे नू वेख के सहाबा दा और जोश वधदा है और जज्बा वधदा लगा जांदा है। मदीना मुनवरा तो कोई दो कु मील थोड़ा जिहा फासला गुजरिया ते मदीने दा एक बंदा चंगा उच्चा एदा कद सी लम्मा जवान सी और रंग भी एदा सुरख लाल ते सोना सफेद। लेकले ने जदों ये वेख्या के मुसलमान बड़े जज्बे दे नाल पे जांदे ने और बड़ी दलेरी नाल पे जांदे ने और बड़े शाजोरी दे नाल पे जांदे ने ना सी इस बंदे दा अब्दुल्ला ते अर्ज करदा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असां ते तुहानू मदीने ही राय दित्ती सी असां तुहानू मदीने ही कह दिता सी के तुसी मदीने रह के लड़ो। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साडा ये दिल करदा असी मदीने ही लड़िए ते तुसी माज अल्लाह धक्के दे नाल सानू मदीने ओ बाहर लै आए हो ते या रसूल अल्लाह असां कोई नहीं लड़न जाना असी वापस चले हाँ। ना की एदा अब्दुल्ला बिन उबई ए वे मुनाफकां दा सरदार मुनाफके आजम कोई इन्हें मौका खाली नहीं जान दिता कि जिथे इन्हें इस्लाम के बारे शरारतां ना कीतियां होन। लेकिन बाहर हा भाई वेखो असी अगर कहने कि अंदर बंदे का सही होना चाहिए बाहर ना भी हो ते कोई गल नहीं कोई नेकी है अंदर ही है भाई मैं अंदर ही नमाज पढ़ना मैं मेरे अंदर दा ही रोज़ा है भाई बाहर जेड़ा तुहाडे इख्तियार है चे उन्हूं भी कुछ समझो। कई बार हजरत उमर ने ना एदी बेईमानी जदों वेखी ते अर्ज कीता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म फरमाओ मैं इस मुनाफक दी गर्दन उड़ावां। पता सरकार नूं भी सी पता सहाबा नूं भी सी ये की है ते सरकार ने उन जवाब सुनियो असी कहने आ ना जाहर कुछ भी नहीं लिबास कुछ भी नहीं टोपी जुब्बा कुब्बा दाढ़ी कुछ भी नहीं। मैं कहना इहदी अहमियत है वो किवें हज़रत उमर की यह गल सुन के सरकार ने फरमाया नहीं नहीं उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तुसां ये काम नहीं करना। या रसूल अल्लाह क्यों सरकार ने फरमाया बज़ाहर वो बनया होया सहाबी भावें टिड्डों वो मुसलमान नहीं सही माने च कलमा नहीं पढ़ता पर बज़ाहर की बनया सहाबी मुसलमान ते जिहड़े दूसरे लोग ने काफर मुशरकीन उन्होंने ये नहीं कहना कि मुनाफक मारिया गया है बल्कि उन्होंने ये कहना है कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबियां नूं कतल कराते हैं तो बच गया हो इस अमल तो कपड़े पा ले बेहतरीन दस्तार बन ली मथे मराब पा ली तस्बी फेर ली बज़ाहर बनया सी मुसलमान पर टिड्डो मुनाफक उन्हें जदों ये गल की तो सरकार ने फरमाया अच्छा जाना चाहना तो टुर जा भाई वापस पर साडा ये फैसला है कि असां जा के लड़ाई करनी है ते मदीने ओ बाहर करनी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों ये फरमाया ते इहदे नाल दे दे करिंदे 300 बंदा कहन नूं थोड़ा नहीं हुंदा 300 बंदा इस अब्दुल्ला बिन उबई बेईमान दे नाल रल गया और मिल गया वो 300 बंदे हजूर नूं कंड दे के वापस मदीने आ गए। किन्ने रह गए मगर 700 किथे ओ 3000 दा लश्कर इधरों 700 ने पर इना जेड़े 700 बाकी रह गए अल्लाह दी कसम इना नू दाद दियो इना नू सलाम पेश करो इना दियां मावां नू सलाम पेश करो जिन्हां एडे सोहणे बच्चियां नू जन्म दिता है एक बार भी नहीं आख्या या रसूल अल्लाह असी हुण थोड़े रह गए हां चलो मन लवो अब्दुल्ला बिन उबई दी। बल्कि इना ने जदों ये वेख्या इना दे जज्बे होर वध गए जज्बे मुतजलजल नहीं होए बल्कि अर्ज कीता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे बेईमान टुर गया अपने 300 बंदियां नूं लै के ते कोई गल नहीं साडा जिन्नी देर तक खून जिसम दे अंदर सलामत है कमली वालिया एक एक खून दा कतरा तुहाडे तों वी कुरबान ते अल्लाह दी तौहीद तों वी कुरबान।
सरकारे दो आलम ने जदों इन्हां अपने 700 जवानों का जज्बा वेखिया, सरकार ने फरमाया कोई परवाह नहीं, चलो मैदान की तरफ। मुसलमान आए, पिछे ओहद पहाड़ सी और पहाड़ दे नाल ही एक रस्ता बनया होया सी। उस रस्ते ते कुछ मुसलमानां नूं सरकारे दो आलम ने फरमाया कि भाई असी मैदान की तरफ जा रहे हैं, ते खबरदार तुसां इत्थों कदम नहीं चुकने, भावें सानू फतह होवे ते भावें शिकस्त होवे, तुसां इत्थों कदम नहीं चुकने, तुसी इत्थे ही खलोते रहो, क्योंकि राह ही ऐसा है कि जिथों की अगर काफर लंघन या उधरों दी आउण उन्हां ते हमला किया जा सकता है। हजूर ने उन्हां नूं उत्थे खलार दिता, भाई सरकारे दो आलम आ गए मैदान दे अंदर, मैदान का मुआयना किया, वेख्या मुशरकीन मक्का सारे काफर धोतने जनाब शराब पी के शराब के नशे अंदर, और गाण वालियाँ और डांस करन वालियाँ अपने रक्स पईयां वहांदियां ने। इधरों जदों साहबां ने अमल वेख्या तो साहबां ने उची उची सरकार ते दरूद पढ़ना शुरू कर दिता, सरकार दी जात ते सलाम पढ़ना शुरू कर दिता। हजूर ने जदों ये जज्बा वेख्या, हजूर ने बुलंद आवाज ना फरमाया अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, के रब्बा तेरी जात वड्डी है, तेरी जात का मैं शुक्र अदा करना कि तू एडे सोहने मैनू सहाबी अता फरमाए। वह गांधियां सन, रक्स कर दिया सन, शराब पींदे सन, पर ए नेक सालहीन कौन सन कि जिन्होंने ये जंग पई हुई है, इसका नाँ है जंगे ओहद, ओहद दे मैदान अंदर। तो भाई ये जज्बा एसार ए कुरबानी सरकार दे इश्क दे सदके साहबा इकराम नूं मिली। तो सरकारे दो आलम ने जदों उन्हां दा ये जज्बा वेख्या, रोजे रख के शवाल दा ही महीना सी, इन्हां दे जिस्मां ते कमजोरियां सन, पर किसी ने यह नहीं कहा या रसूल अल्लाह मैं कमजोर हाँ, मैं बीमार हाँ, मैं लागर हाँ, मैं मजदूर हाँ, बल्कि ना ना जेड़ा कोई बीमार भी सी वह भी तंदुरुस्त बन के सीना तान के खड़ा सी, और ये कह रहे सन या रसूल अल्लाह तुहाडे तो साड़ी मां भी कुरबान, साड़ा बाप भी कुरबान हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी ये आदत मुबारक सी, और यही ही आदत मेरे कमली वाले दी आल विच भी सी, कि कदे भी इन्हां ने लड़ाई विच ते जंग विच कदे भी पहल नहीं कीती। जदों भी पहल हुई है काफरां वल्लों, मुनाफकां वल्लों, मुशरकां वल्लों हुई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मैदान विच खड़े ने, कि औस कबीले दा सरदार, और ये सरदार किंजदा सी, इनू बड़ी वड्याई देंदे सन उस कबीले वाले, वह इनू अपना पीर समझते सन, अपना सियाणा समझते सन, अपना राब समझते सन, कलमंद दना समझते सन। एदा नां सी अबू आमिर, ये मैदान में आया, आके उची सारी आवाज दिती या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आया मैदान दे अंदर, केड़ा जवान जड़ा मेरा मुकाबला करे, आओ अपने फौजी बार कड़ो, जंग दा आगाज करो। साडा ये दिल करदा कि जिवें तुसा बदर साडे मारे सन, अज असा भी तुहाडा कोई नहीं छड़ना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों जिस मकाम विच कोई चैलेंज होवे या जेड़ा भी हजूर नू गल करे, ये 1400 साल पहलों भी आशक उठ पैंदे सन, अज भी अगर 1400 साल गुजर जान, किसे दी की जुर्रत है कि तेरे मेरे नबी दे शहर की भी बेअदबी कर सके, मेरे नबी की बेअदबी कर सके। साडे हुंदे असी वह जुबान खिंच देंगे जेड़ी जुबान बकवास करे, असी वह हाथ कट देंगे जेड़े हाथ अगां वधण, असी वह टंगा कट देंगे जिहड़ियां अगां वधण। नबी पाक की जदों ये आवाज़ उन्होंने सुनी, तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आवाज़ न सुन के हजूर आवाज़ देंदे या जवाब देंदे, कि
सरकारे दुआलम दे फौजियां विचों हजूर दे आशकां दे विचों एक नौजवान अगां वधिया जाके उहदे सामने खलो गया अबू आमिर दे कह लगा वे अबू आमिर तू पीर नहीं हो सकदा तू राहबर नहीं हो सकदा तू रहनुमा नहीं हो सकदा तू बेईमान है तू मुनाफिक है तू गद्दार है तू असल वे तू सानू कहना के मैं तुहाडा रहनुमा वा तू रहनुमा नहीं साडा रहनुमा काली कमली वाला है। सरकारे दो आलम कोलो इजाजत तलब की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दियो मैं जंग दा आगाज करा। ओ मुसलमानो जवानियां किन्ना नू नहीं अजीज केड़ा पुत्र है के जेड़ा चांदा है के मेरी मां रोवे मेरे वास्ते और केड़ा बाप है जिदा दिल करदा है के मेरे पुत्र दी गर्दन उड जावे। ये जवान सामने आया अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजाजत दियो मैं अबू आमिर दी गर्दन कलम करा एदा मैं सिर जुदा करा। हजूर ने फरमाया नहीं भाई नहीं ए काम नहीं करना। इस जवान दा नाम याद रखियो जे इना दा नाम है हजरत हंजला रजी अल्लाह तआला नो। अर्ज करदे ने या रसूल अल्लाह इजाजत दियो पहलों ते मैं नू मारांगा दब के बाद च मैं सिर कलम कर देंगा। हजूर ने फरमाया नहीं भाई नहीं या रसूल अल्लाह कादे वास्ते भाई कादे वास्ते। हजूर ने फरमाया लो सुनो इस वास्ते के आ जेड़ा अबू आमिर सामने आके खलोता है ये हंजला जेड़ा अबू आमिर दा सक्का पुत्र सी सामने बाप है दरेग नहीं कीता आख्या बाप पिछा मां पिछा रिश्तेदार पिछे अपनियां औलादां पिछे पैसा पिछे या रसूल अल्लाह इजाजत दियो भावें मेरा प्यो वे भावें मैं दी कंड चो पैदा होया लेकिन तुहाडे नालो अजीज बाप नहीं मैनू अल्लाह ते उहदा रसूल अजीज है। आ सबक लै जाओ सरकार दी सीरत विचों मां या बाप दुआ विचों कोई एक सरकारे दो आलम दे बारे गुफ्तगू करे ते तुसां साथ किदा देना है सरकार दा ते सरकारे दो आलम दी शरीयत दा सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मुहब्बत दा। हजूर ने फरमाया नहीं बाप है तेरा हंजला तुसी पीछे चले जाओ। हजरत हंजला पीछे चले गए ओ अबू आमिर मूँह च बुड़ बुड़ करता होया ना वापस इन्हां काफरां दी लिस्ट च आया कह लगा वे गल सुनो मैं औस कबीले दा बड़ा वड्डा आलिम सां मेरी बड़ी लोग इज्जत करदे सन पर पता नहीं की गल है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हां नूं की पढ़ा दिता है इन्हां दे दिमागां विच की पा दिता है ये इन्नी मुहब्बत करते ने कि अबू आमिर नूं भुल गए ने। उधरों हज़रत अली की आवाज़ आई हज़रत अली ने फरमाया बेईमाना तू कहना कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की पढ़ाया उन्हां सानूं कुरान पढ़ाया उन्हां सानूं कुरान सिखाया ते तू कहना उन्हें की पढ़ाया ते जे दिमागां दी गल करना जे दिल दी गल करना साडे दिमाग भी कमली वाले दे प्यार च मगन ने साडा दिल भी उन्हां दे प्यार च मगन। ओ जदों ये गल सुनी ते सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली करम अल्लाह वजुल करीम नू फरमाया अली चलो मैदान अंदर आए ने लड़न वास्ते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सारे सहाबाए किराम क्योंकि इन्हां नूं जंगे बदर दे अंदर अल्लाह पाक ने बड़ी कुव्वत दे नाल बड़ी ताकत दे नाल इन्हां नूं फतह दित्ती सी और ये सारे उस फतह दे अंदर मगन सन कि अल्लाह पाक साडी मदद फरमाएगा। और हकीकत दे अंदर जेड़ा जेड़ा भी अली शेरे खुदा करम अल्लाह वजुल करीम दी तलवार दे हेठां आया कोई भी काफर सी मुशरक सी बेईमान मुनाफिक सी हजरत अली दी तलवार ने माफ़ी नहीं दिती। हजरत अली दी तलवार ताके चलदियां चलदियां हजरत अली नू प्यास दा गलबा होया आप पानी पीन लग पे ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा शेर चाचा बल्कि मैं कहांगा दलेर चाचा बड़ा प्यारा चाचा हजरत अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला नो ए
वधे। अर्ज कीता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली ते बैठ गए ने, जरा इन्हां नूं साह ले लैन दिओ। जे अली अल्लाह दा शेर है ते मैं मुहम्मद रसूल अल्लाह दा शेर हाँ। मैनू कमली वाले अल्लाह पाक ने तुहाडी वजह दे नाल ताकत दित्ती है। ओ मुसलमानों खुदा दी कसम है, अपने नबी पिछे जान वार दिया करो, अपने नबी पिछे औलाद वार दिया करो। ये माल दुनिया ते रह जाना है, तियां भी कोई नहीं बन दियां, पुत्र भी कोई नहीं बन दे। उस नबी नाल वफादारी करो, जदों सारियां कबर च नप के टुर जाना है, उस नबी ने कबर विच भी आ जाना है, उस नबी ने अपना दीदार करवाना है। अज सानू पैसे दी हबस है, अज सानू लालचां ने दौलतां दियां, अपने नबी नू असी नाराज़ करने आ, अपने रसूल नू असी नाराज़ करने आ, अपने नबी तो असी दूर हो गए। उन्हां साहबाए किराम नू पुछो जिन्हां अपना सारा कुछ हजूर लई कुर्बान किया। हजरत अमीरे हमजा आए, अर्ज किया या रसूल अल्लाह मैनू इजाजत दिओ। अमीरे हमजा ओ शेर सन, और अल्लाह पाक दे रसूल दे ऐसे मकबूल तरीन मुजाहिद बंदे सन। कोई तलवार अमीरे हमजा अगे नहीं पई खलोंदी, ओह दा मैदान फतेह करदे जा रहे ने। अता के काफरां ने दौड़ ला दिती, नस गए। जिन्ना भी माले गनीमत सी ओह भी मुसलमाना कोल जमा हो गया। सरकार ने आसमाना वल मूह करके अर्ज किया या अल्लाह तेरा शुक्र है, तू सानू सारियां नू फतेह नसीब कीती है। सुभान अल्लाह, सरकारे दो आलम दे इस दिते हुए जज्बे दे नाल मुसलमाना ने उन्हां ते पा लिया गलबा। पर ऐथे अपना अकीदा थोड़ा जिहा जिहदा कोई मुतजलजल है, अपना अकीदा दुरुस्त करो कि जंगे ओहद दे अंदर तारीख पढ़दियां होया कई कह जांदे ने कि माज अल्लाह असी ते भाई सोच भी नहीं सकते। अल्लाह ताला माफ़ फरमाए कि कई साहबाए किराम जंग छड़ के नस गए, दौड़ गए, कंडा मखा दितियां, माले गनीमत फड़ लिया। भाई मैं तुहानू हकीकत दसना, अगर किसे बंदे नू हवाले दी लोड़ होवे सीरत मुस्तफ़ा इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह उन्हां दी सीरत मुस्तफ़ा पढ़ो, सीरत इबने हशाम पढ़ो, ज़ियाउन नबी पढ़ो, और जनाब तबकात इबने साद पढ़ो, सीरत दियां किताबां पढ़ो। उहदे विच इंशाअल्लाह जिहड़ी गल मैं तुहानू दस्सण लगा लफज़ बा लफज़ मिलेगी, तारीख असल ए वे। तो उस सरकारे दो आलम ने मैं तुहानू दस्सिया सी जदों सरकार आए मैदान च बंदियां दी ड्यूटी लाई कि तुसां भाई इस रस्ते हो नहीं हिलना। कुछ बंदे ऐसे सन भाई, ये मसला याद रखो कि मासूम सिर्फ सरकारे दो आलम समेत अंबियाए किराम दी जात है, जेड़े गलती नहीं कर सकते, जिन्हां कोल गुनाह नहीं हो सकता। तो ये सहाबा ए किराम ने इहदे विच भी तुहाडे मेरे लिए सबक आ जिहड़ा अमल होया। सरकार ने खिलारिया पर ना मुसलमानां नूं किसे ने आके कहा जी तुहानूं ना फतह हो गई है आ जाओ। वो जिन्हां सहाबा ए किराम नूं सरकार ने खिलारिया सी ना, वह कहन लगे हजूर ने तो यह भी फरमाया सी भावें होवे फतह तो भावें होवे शिकस्त तुसां थले नहीं उतरना। की वजह है? वो खैर ना किसे तरीके प्रापूगंडा कीता है ना मुशरका ने। ये मुसलमान उतों थले उतरे ते काफरां फिर पिछों दी हो के हमला कर दिता। मुसलमान आपो अपनी ध्यानी लगे ने, असल फतह किदी होई मुसलमाना दी, जंग ते जित गए सन। दोबारा काफरां जदों पिछों दी हो के हमला कीता ना ते सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं खबर पहुँची, और फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक कहो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली करम अल्लाह वजुल करीम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, सारे सहाबा हजूर दे नाल सन। ए थोड़ा जिहा जदों जंग दा रूल पता कित्थों बदलिया कि
ਕਿਸੇ ਕਾਫਰ ਨੇ ਅਫਵਾਹ ਫੈਲਾ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਜੀ ਅਸਾਂ ਜਦੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਹੋਵੋ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਪ ਹੋਣ ਵਾਲਦ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਇੰਜ ਫੌਤ ਹੋਣ ਦੀ ਜਾਂ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਣ ਦੀ ਕੋਈ ਉਲਟ ਖਬਰ ਚਲਾ ਦੇਵੇ ਦਿਮਾਗ ਟਿਕਾਣੇ ਰਹੇਗਾ ਉਸੇ ਵਕਤ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਕੋਈ ਵੀ ਆਇਆ ਉਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਸਹਾਬਾ ਏ ਕਿਰਾਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪੂਗੰਡੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸਹਾਬਾ ਮੁੰਤਸ਼ਿਰ ਹੋ ਗਏ। ਸਹਾਬਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕਿਹੜਾ ਕਾਫਰ ਮਿਲੇ। ਕਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਤੁਰ ਪਏ ਸਹਾਬਾ ਏ ਕਿਰਾਮ ਕਿ ਉਹ ਕਾਫਰ ਲੱਭਣ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲੇ ਅਮਲ ਕੀਤਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਕਰਮ ਅੱਲਾ ਵਾਜੁਲ ਕਰੀਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਤਲਵਾਰ ਫੜੀ ਸੀ ਤਲਵਾਰ ਮੈਂ ਸੱਟ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲੋ ਕਾਫਰੋ ਅੱਜ ਅਲੀ ਬਗੈਰ ਤਲਵਾਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਵਿਖਾਏਗਾ। ਪਹਿਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵੇਖੀ ਏ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋਗੇ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਦੀ ਤਾਕਤ। ਤੁਸੀਂ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ 'ਤੇ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਕਿਉਂਕਿ ਖਬਰ ਝੂਲਟ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਨਾ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਨਜ਼ਰ ਪੈ ਗਈ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ। ਸਰਕਾਰ ਹਯਾਤ ਏ ਤਯਬਾ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ, ਸਰਕਾਰ ਹਯਾਤ ਸਨ, ਹਜ਼ੂਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਨ, ਸਰਕਾਰ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਸਨ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਬਾਈ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਬਾ ਨੱਸ ਗਏ, ਸੁਣੋ ਤਾਰੀਖ ਦੀਆਂ ਔਰ ਸੀਰਤ ਦੀਆਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ, ਹਜ਼ਰਤ ਤਲਹਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ੁਬੈਰ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ ਬਿਨ ਆਊਫ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਉਬੈਦਾ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨੇ ਗਨੀ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਰਕਾਰ 'ਤੇ ਆਪਣੀ ਛਾਂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਛਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਸੀ। ਤੀਰ ਵੱਜ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਲਵਾਰਾਂ ਵੱਜ ਰਹੀਆਂ, ਵੱਟੇ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਪਏ, ਉਹ ਸਹਾਬਾ ਖੁਦ ਖਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੋ ਭਾਈ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਦੇ ਦੰਦਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਵੀ ਇਸ ਜੰਗੇ ਉਹਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਔਰ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਫਖਰੇ ਬਨੀ ਆਦਮ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਜ਼ਾਤੇ ਬਾਬਰਕਾਤ ਨੇ ਇਸ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਤਾਂ ਔਰ ਬਹੁਤ ਤਕਲੀਫਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਉਹ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਸਾਹਬੀਆਂ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਕੀ ਔਕਾਤ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਹੀਏ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਰਦੀ ਅੱਲਾਹ ਅਨਹੁਮ ਵਰਦੂ ਅਨ, ਅੱਲਾਹ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ, ਇਹ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਰਾਜ਼ੀ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਰਾਜ਼ੀ। ਬਸ ਸਾਨੂੰ ਸਬਕ ਇਹ ਮਿਲਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਸੂਰਾ ਆਲੇ ਇਮਰਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜ੍ਹੋ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਪੂਰਾ ਵਾਕਿਆ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਜੰਗ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕਹਿਣਿਓਂ ਫਿਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਚਾਹੇ ਅਸਾਬਿਕੂਨ ਅਲ ਅਵਲੂਨ ਮਿਨ ਅਲ ਮੁਹਾਜਰੀਨ ਵਲ ਅਨਸਾਰ ਵੀ ਹੋਣ ਫਿਰ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਲੱਭ ਸਕਦੀ। ਮਦਦ ਉਦੋਂ ਮਿਲੇਗੀ ਜਿੱਥੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਰਸੂਲ ਖਿਲਾਰੇ ਖਲੋਣਾ ਪੈਣਾ। ਅੱਜ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਉਮਤ ਏ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰੋੜਾਂ ਐਸੇ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਯਹੂਦੀ, ਨਸਰਾਨੀ, ਸਿੱਖ, ਹਿੰਦੂ, ਅਸੀਂ ਨਾਕਾਮ ਕਿਉਂ ਹਾਂ? ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦੀ? ਅਸਾਂ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਮੰਨਿਆ ਕੋਈ ਇੱਕ ਚੀਜ਼? ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬੜੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਰਾਜ਼ੀ ਔਰ ਲੰਬੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸਹਾਬਾ ਉਹ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚੋਂ ਨੱਸ ਗਏ ਔਰ ਸਹਾਬਾ ਮਾਲੇ ਗਨੀਮਤ ਮਾਜ਼ ਅੱਲਾ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਕਵਾਸਾਤ ਸੁਣਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਤੂੰ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਮਲ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੂੰ ਦੱਸ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਲਈ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਆਪਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਅਮਲ ਦੱਸ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸਹਾਬਾ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੀਤਾ। ਸਹਾਬਾ ਤਾਂ ਉਹ ਨੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰੇ ਦੋ ਆਲਮ ਨੇ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦੰਦਾਨ ਮੁਬਾਰਕ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਆਪ ਦੀ ਪਿਸ਼ਾਨੀ ਮੁਬਾਰਕ 'ਤੇ ਵੀ ਜ਼ਖਮ ਆਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੰਗ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਫਿਰ ਉਹ ਕਾਫਰ ਇਤਨੇ ਬੁਜ਼ਦਿਲ ਸਨ, ਜੇ ਸੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਜੇ ਜਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਆ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਦੇ। ਕਾਫਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੋਲਿਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਚਲੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਬੇਈਮਾਨ ਬੋਲ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਫਿਲਹਾਲ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਇਸ਼ਕ 'ਚ ਮਗਨ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ,
अपने नबी नाल मुहब्बत च लगे हुए ने, ते जे उन्हां दा ध्यान हो गया ना साडे वल, फिर असां उल्टियां गिरफ्तार हो जाणा। चुप करके मक्के चलो वापस, ते जा के उत्थे अपनियां जनाब फतह दे शादियां ने वजाओ। ये आए मक्के अंदर, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला नूं फरमांदे ने कि मैं सरकारे दो आलम दा खून मुबारक साफ करदा सां होंठां तों, सरकार दी पेशानी मुबारक तों, पर वेख मेरे नबी दी मुहब्बत। हजूर ने ना इंज हाथ चुके, साहबा नूं फरमाया साहबियो तुसी भी ज़रा हाथ चुको। साहबा ने भी हाथ चुके। हजूर ने फरमाया या अल्लाह मैं तेरा रसूल दुआ करना, अगर मेरे सहाबा इकराम कोलों किसे दी अफवाह दी वजह नाल गलती हो गई होए ते रब्बा मुआफ़ फरमाई। ते फिर अल्लाह पाक ने आले इमरान सूरत दे बिल्कुल आखिरी जड़ी लाइन है उहदा तर्जमा पढ़ो। अल्लाह पाक ने फरमाया मैं इन्हां सारियां नूं मुआफ़ कर दिता। जिथे इनकी गल होए सहाबा का दिफा करिया करो। साढ़े नबी पाक दे ते साहबा इकराम होने, खुदा की कसम है अज मुसलमान अपने वास्ते असी की कहने जी, सानू कोई दो दिन कवे चार दिन कवे नमाज़ा पढ़ लो और जनाब रोज़े रख लो, वो साढ़े वास्ते मुश्किल ने, पर अपनी जान देना, अपना माल देना, अपना आप कुर्बान करना, ये साहबा इकराम की शान है, ये साहबा इकराम की अजमत है। और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला नूं फरमांदे ने मैं सरकारे दो आलम नूं आसरा दिता, और वो लोग जेड़े कहंदे ने अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह तआला नूं जंग विचों गैब सन, सुनो हज़रत अली की रवायत है, मौला अली ने फरमाया मैं सरकार नूं अपने कंधे मुबारक तो इस तरह करके उठाया आसरा दिता, मेरे नाल अबू बकर भी सन ते उमर भी सन, मेरे नाल दोए शेर सन, असा आसरा दिता, सरकार नूं बिठाया। ते हजूर ने जदों दुआ मंगी ते सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबियो अल्लाह पाक ने जो जो तुहानूं अता फरमाया वो रख लवो, लेकिन इस बात की नसीहत हासिल करो कि अल्लाह दा रसूल जिस मकाम ते खलारे उथों कदे भी हिलना नहीं। ये ते साढ़े वास्ते दीन ते चलना और इस्लाम ते चलना भाई मुश्किल है। तो मैं तमाम अहबाब अगे गुजारिश करांगा और अपील करांगा कि पूरा महीना रमज़ानुल मुबारक दा अल्लाह ताला ने सानू तौफीक बख्शी असां रोज़े रखे, ते अल्लाह पाक ने तौफीक बख्शी एतकाफ भी कीते, अल्लाह ने तौफीक बख्शी असां सदके जकात फितराना भी दिता, पर ओ ते सहाबा सन ना जिन्हें अपना सारा कुछ कुर्बान किया, रोज़े गुजरिया भी अज काफ़ी दिन गालबन हफ्ते तो उत्ते ही वक्त गुजर चुके है, साड़ी एक रूटीन बनी हुई है रोज़िया दी के रमज़ान दे अंदर असी पूरा महीना रात नूं जागने हैं ते सुबह लेट उठन की आदत पै जाती है। क्यों भाई है कि नहीं है ना, रमज़ान उल मुबारक के अंदर अक्सर औकात सैरी के टाइम सैरी करके सुबह फजर पढ़ के कई सौ जाते हैं, फिर वो मैं बजाते खुद अपनी गल करना किसी को मैं की कहना है कि रूटीन बंदे दी इस वक्त खराब हुई है हर बंदे दी। कई यार किसी को पूछो लेट आया है, आखे लेट उठे हैं, रोज़िया की रूटीन खराब हो गई है। मैं रोज़े रखता सां, सैरी टाइम सौंदा सां, दस बजे ग्यारह बजे बारह बजे उठन की आदत बनी हुई है। असां जरा सोचियो जेड़ी गल मैं नहीं ठीक है जेड़ी गल मैं तुहाडे नाल करन लगा कि रोज़ियां दा पूरा महीना असी नींदर की आदत पवा ली तो वह पै गई है ना, बोलो नींदर की आदत पै गई, रात नूं लेट सौना तो सुबह जनाब लेट उठना ये आदत बन गई। पर अफसोस है मुसलमानों, सानू जी नमाज की आदत अल्लाह ने पवाई सी वो कोई नहीं पई, सानू जेड़ा किसी अपने हाथ तो किसी नु नुकसान ना पहुँचाओ रोज़ा रख के कहना वे झूठ ना बोली रोज़ा ही, पर रोज़े लंघन की देर फिर असी झूठ बोलने, सौन की आदत साड़ी नहीं गई, नमाज की आदत टुर गई, साड़ी नेकी की आदत टुर गई, गाल असी पहलों बड़िया कढ़ने स रोज़े च नहीं कटिया, गालों दियाँ जड़िया साड़िया आदत सन वापस आ गई। पूरा एक महीना मेरे भाइयो असा जे अगर ये अमल किया
ते सानू चाहिदा है कि अल्लाह ने पूरा महीना सानू टोरिया है, अल्लाह ने सानू पूरा महीना सीधे रस्ते ते जे ला दिता है शैतान नू दूर रख के, तो साहबा इकराम ने ये वक्ती तौर ते अमल नहीं किया कि वक्ती सरकार नू जज्बा विखा दिता, बल्कि उन्हें सब कुछ कमली वाले वास्ते कुरबान किया और हजूर वास्ते कुरबान किया। हुण सरकार वापस मदीना शरीफ तशरीफ ले आए तो ये हिजरत का ही तीसरा साल सी। नबी करीम रऊफुर रहीम हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा निकाह मुबारक अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमरे फारूक आखर रज़ी अल्लाह तआला नू उना दी साहबजादी उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दे नाल सरकार दा सन 3 हिजरी नू सरकार दा निकाह होया हज़रत हफ्सा दे नाल, और दूसरा निकाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा 3 हिजरी दे अंदर ही उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इन्हां दे नाल निकाह होया। और फिर वेखो सन 3 हिजरी किन्नी किस्मत वाली है और किन्नी मुकद्दर नसीब वाली है हिजरी के इस सन 3 हिजरी दे अंदर ही अल्लाह पाक ने मौला अली नू सोना हसन अता फरमाया। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी 3 हिजरी नू विलादत बासादत होई। तो ये जड़ी सीरत पा के एदा भाई मुतालिया करो, आज दे इस मजमून दे अंदर सबक तुहानू सब तो वड्डा पहला ये मिले कि जिथे सरकार खलारण अल्लाह और उहदा रसूल खड़ा करे तुसां डोलना नहीं, तुसां बोलना नहीं, इजाजत ही नहीं। ते दूसरे नंबर ते सानू सबक मिले अपनी जान नालों, अपने माल नालों, अपनी औलाद नालों, माँ बाप नालों, अजीज़ रिश्तेदारां नालों अव्वलीन अगर मुहब्बत करनी है, अगर प्यार करना है, अगर इश्क करना है, सरकारे दो आलम नाल करो, हजूर दी आल नाल करो, सरकार दी दे सहाबाए किराम नाल करो, सब कुछ सानू पिछे वे। लेकिन भाई मुसलमाना वास्ते सरकार ने अपने दंदान मुबारक इस इस्लाम लई शहीद करवाए। आज मुसलमान मुसलमान इस कदर आपस दे अंदर भरा भरा होंदी बजाए नफरतां दा बीज बो रहे ने, एक दूसरे नू सियासी जमातां दी शक्ल अंदर, कबीलियां दी शक्ल अंदर, कौमां दी शक्ल अंदर लड़ाई करा रहे ने और कतल एक दूसरे दे कर रहे ने। मेरे नबी ने दंदान इस वास्ते शहीद नहीं सन करवाए कि वो लीडरो और रहनुमाओ तुसी एक दूसरे नू लड़ाओ मारो, बल्कि ना ना मेरे नबी ने तो मुहब्बत का पैगाम दिता है, प्यार का पैगाम दिता है फकत मुसलमाना अंदर। लेकिन जिथे मेरे नबी की हुरमत का मसला आ जाए, मेरे नबी दे शहर की हुरमत का मसला आ जाए और जिथे मेरे नबी की मस्जिद की हुरमत का मसला आ जाए, फिर तुसा अपना ईमान विखाना है, फिर तुसा अपनिया वो बाहवा विखाणिया ने कि जिन्हां विच जोर अल्लाह ने अता फरमाया मुहब्बत मुस्तफा का प्यार सरकार दो आलम नाल विखाणा है। तो मैं तमाम अहबाब अगे अपील करना, ज़्यादा तो ज़्यादा कोशिश करो सरकार दी सीरत पढ़ो, इहदे नाल अपनियां जिंदगियां भी सवरणगियां, इंशाअल्लाह जज्बा ईमानी भी पैदा होएगा, जज्बा कुरानी भी पैदा होएगा। अल्लाह ताला मैनू तुहानू सबनू काली कमली वाले दी सीरत नू अपनाण दी तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।